अस्सलाम वालेकुम भिरावो, ठीक हो सो? उम्मीद करना खैरियत नाल हो सो, नाल चासे चो सो शाला वसते रहो। तो आपको आज अपना सा माहौल लिख लेने पाए। साड़ी वीडियो को लाइक ते शेयर करे सो, नाल सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो। वसते रहो। डोखे आमदे वेंदे राहे वेंदन, डोखे नाल निभाए से क्या थी पे। मजबूरियां सिर झुकवा दे दिन, तेरा दर खड़काए से क्या थी पे। क्या थी पहला हज़ा तू खड़ थई, तेको दर्द सुनाए से क्या थी पे। दुखिया सिर आप खुदा देंदे, तेको यार बनाए से क्या थी पे। फैसले मुकद्दरा दे थी ने आसमाना असा केने देने दोष इंसाना। असली नगीने हासे गलियां च पया, यह गल सोच के ते चुप रह गया। यह गल सोच के ते चुप रह गए। जै वेले दुश्वार रस्ते तो गुजर वेसू असां, धूड़ साडे चिरक ताईं किसे सुनेंदी रह वेसी। बात साडे साडे पेरे ना मिटावी आए हवा,